तो फ्रेंड्स, हमारा कंप्यूटर हार्डवेयर का एक और नया वीडियो है। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको बहुत कुछ समझा दिया था। तो कंप्यूटर हार्डवेयर की इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बहुत कुछ समझा दिया था। बेसिकली डिफरेंट डिफरेंट वायर्स की जितने भी हमारे कंपोनेंट होते हैं हमारे कंप्यूटर की, इन सभी कंपोनेंट में से मैंने आपको माउस, मॉनिटर, कीबोर्ड, सीपीयू और मदरबोर्ड के बारे में थोड़ा समझा दिया था। तो अभी हमारा मदरबोर्ड के ऊपर ही टॉपिक चल रहा है और उसके अंदर हमारा जो है SMPS हम पढ़ा रहे हैं यहाँ पर। तो पिछली वीडियो में आपको मैंने साटा पावर कनेक्टर बताया था। साटा कहाँ यूज होता है, किस तरह से उसको दिखा देता है, मतलब किसका शेप किस तरह से आपको दिखाई देगा और उसको किस तरह से पहचानना है, और साटा टेक्नोलॉजी को क्यों बनाया गया, उसका पेमेंट पर्पस क्या था, उसके अंदर कौन कौन सी नई फैसिलिटीज ऐड की गई है, और साटा टेक्नोलॉजी का कहाँ पर यूज होने के कारण कौन सी टेक्नोलॉजी रिप्लेस हुई थी। तो पिछले में बताया था कि मॉलेस टेक्नोलॉजी रिप्लेस हो चुकी क्योंकि साटा उससे भी बहुत ही बेहतर तरीके से काम करता है, उसकी हार्ड डिस्क बेहतर तरीके से काम करती है। तो कोई भी आप SMPS ले, नया ले, पुराना ले, मैंने आपको बताया था कि SMPS जितने भी होते हैं यहाँ पर वो अब मोलेस को जगह पर आप SMPS जो आप कोई भी लो, जहाँ पर आपका यहाँ पर लिखा होता है साटा, तो वहीं पर भी आपका ये पिन लगेगी। ओके, इस तरह के नए SMPS के अंदर तो हम मोलेस कनेक्टर की भी मैंने वीडियो बनाकर रखे हुए, वो जाकर देखिए। सभी वीडियो जो है पार्ट वाइज होती है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं AGP ग्राफिक्स पोर्ट। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ज़्यादातर लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं होती। ये पहली बार यूट्यूब के अंदर है। तो एक्सेलरेट ग्राफिक्स पोर्ट जिसको AGP बोलते हैं, तो चलिए हम इसके बारे में समझते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब पर मैंने कुछ और नए चेंजेस किए यहाँ पर मेरे चैनल के ऊपर। तो यहाँ पर आपको यहाँ आना है और यूट्यूब ओपन कर लेना है, या तो फिर आपके पास मोबाइल हो तो मोबाइल की एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है और फिर यहाँ पर लिखना है कंप्यूटर नॉलेज एंड ट्रेनर। तो ये जो एक मेरा नाम चेंज कर दिया है मेरे चैनल का, क्योंकि ये आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आए। तो पहले यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे मैं ये एंटर करता हूँ नेम, तो मेरे सामने एक ये जो देख सकते हो कि सामने ये मेरा लोगो है चैनल का। तो जो पुराने मेरे वीडियोस है उसके लिए भी मैंने यहाँ पर जो है नेम पुराना रखा हुआ है, लेकिन अभी ये मैं पुराना नेम हटाकर देख सकते हो कि पुराने जो मेरे वीडियो से, या तो फिर आप कन्फ्यूज ना हो इसलिए यही मैंने रखा है। लेकिन आपको सर्च करना है इसी तरह से। तो ये एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन पर क्लिक करना है, इससे जो भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा आपको पता चल जाए कि किस टॉपिक पर है। और यहाँ पर प्लेलिस्ट पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिलेगी। ओके, बहुत सारे अलग तरह की कोर्सेज मिलेंगे। प्लस यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक नॉलेज के लिए भी आपको मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक कंप्यूटर्स के लिए। तो मेन जो चीज़ें हैं यहाँ पर देख सकते हो कि कुछ मैंने पहले आपको विंडोज 7 का बेसिक आपको प्लेलिस्ट ओपन करना होगा, लेकिन मैं यहाँ पर आपको बेसिक कंप्यूटर्स के ऊपर क्लिक करके बताता हूँ। तो ये जो है यहाँ पर थोड़ी सी जानकारी बताएगी किस तरह से ड्राइवर को इंस्टॉल करना है विंडोज 7 के अंदर, कौन कौन से फीचर्स है। जो नए कंप्यूटर को सीखना चाहते हैं या फिर उनको पता ही नहीं है कि क्या है यहाँ पर इन कंप्यूटर के अंदर, कंप्यूटर के सिस्टम के अंदर 7 विंडोज है, 8, विंडो 8.1, विंडो 10, इन सभी की मैंने प्लेस बना कर रखी हुई है। प्लस मैंने यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर क्या ऑपरेटिंग सिस्टम है, किस तरह से इंस्टॉलेशन करना है, ये प्लेलिस्ट आपको मिलेगी। ओके, तो इस प्लेलिस्ट के अंदर भी आपको अलग तरह की इंफॉर्मेशन, ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो ये प्लेलिस्ट चेक कीजिए। सभी वीडियो पार्ट वाइज होती है, सभी वीडियो मेरी जो होती है वो इंफॉर्मेशन वाइज होती है। पेटीएम,
मिंत्रा, याहू, ट्विटर क्या होती है, ट्विटर के कौन कौन सिक्योरिटी फीचर कौन कौन से है, फेसबुक क्या है, फेसबुक के अंदर कौन कौन से फीचर्स वगैरह होते हैं, यहाँ पर मैंने बताया यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको देख सकते हो कि और भी बहुत सारे आपको बेसिक कंप्यूटर यूज़र पर क्लिक करना है, यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जब तक आपको कोई कंप्यूटर की नॉलेज नहीं, तो आप बेसिक पे ही स्टार्ट कीजिए। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि ये देख रहे हो कि ये ग्राफिक्स कार्ड है। ओके, अब ग्राफिक्स कार्ड या आप इसको वीडियो कार्ड बोलो। ओके, इट इज केबल कॉन्फ़िगर इज सिमिलर टू पेरिफेरल कनेक्टर। ओके, तो ये कॉन्फ़िगरेशन इज सिमिलर है इसका। ये एक ग्राफिक्स के ऊपर, वीडियो के ऊपर काम करने वाला एक डिवाइस है, और ये AGP स्लॉट के ऊपर ही लगता है। ओके, लेकिन हमारा SMPS का क्या लेना देना है। लेकिन नॉर्मली छोटे ग्राफिक्स कार्ड होते हैं, उसके ऊपर अलग से कोई पावर का कनेक्शन नहीं लगता है, उसके अंदर कोई पावर की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन जैसे हाई लेवल के GTX से ज़्यादा भी बड़े हो चुके हैं यहाँ पर, जैसे कि गीगाबाइट की GTX और भी NVIDIA और भी बहुत सारे अलग कंपनीज के जो ग्राफिक्स कार्ड होते हैं, उन ग्राफिक्स कार्ड की जैसे जैसे वीडियो और ग्राफिक्स की क्वालिटी बढ़ती, जैसे कि आपकी जो रैम जो होती है DDR5 हो गया, इसकी FPS होती है पर फ्रेम पर सेकंड, वो कितना क्रिएट करता है। ओके, उसका कौन सा प्रोसेसर है। तो नॉर्मली DDR4 DDR5 4GB है तो भी चलेगा, मतलब इसके अंदर पोर्ट अलग से लगाना नहीं होता पावर का, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, वो हमारे मदरबोर्ड से ही पावर ले लेता है। लेकिन जैसे आपकी मान के चलते हैं कि ये हाई लेवल परफॉर्म का आपके पास ग्राफिक्स कार्ड है, और उसकी जो प्राइस जो होती है 30 या 25,000 से स्टार्ट होती है, और उसका जो पावर, उसकी परफॉर्मेंस की, जब मैं ग्राफिक्स कार्ड का कंप्लीट पूरा मैं एक सीरीज लेकर आऊँगा इसी कंप्यूटर हार्डवेयर की सिस्टम के अंदर ग्राफिक्स कार्ड क्या है। अभी इतना समझो कि जो गेमिंग खेलते हैं या जो वीडियो एडिटिंग करते हैं, जो ग्राफिक्स डिज़ाइन करते हैं, उनके लिए ये ग्राफिक्स कार्ड लगाना बहुत ही ज़रूरी होता है यहाँ पर, क्योंकि प्रोसेसर इतना लोड नहीं उठा पाता है। प्रोसेसर का काम ही होता है प्रोसेस करके डेटा का आउटपुट भेजना, लेकिन ग्राफिक्स कार्ड भी एक तरह का कंप्यूटर ही है छोटा सा, लेकिन वो सिर्फ ग्राफिक्स के ऊपर ही काम करता है। तो इससे क्या होता है कि CPU के ऊपर लोड बहुत ही कम पड़ता है। दूसरा कि जो आपकी ग्राफिक्स का आउटपुट होता है वो काफ़ी हाई लेवल और तेज होता है यहाँ पर। ओके, तो नॉर्मली जहाँ जहाँ लोग गेम खेलते हैं, जो काफ़ी हाई लेवल की गेम खेलते हैं, उसके लिए ग्राफिक्स कार्ड होता है, और उनके बिना ये सिस्टम जो है काफ़ी परफेक्टली चलती भी नहीं है। तो ग्राफिक्स कार्ड के अंदर ये अलग से पावर क्यों देना पड़ता है। देखिए, ग्राफिक्स कार्ड जो होता है वो 3 तरह के होते हैं। पहले बहुत ही छोटे होते हैं, जिनको सिर्फ हमारे मदरबोर्ड के अंदर वो पहले से उसके अंदर, क्योंकि मदरबोर्ड के अंदर होगा ग्राफिक्स सिस्टम, तभी हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम को देखते हैं। ओके, वो इनबिल्ट होता है हमारे मदरबोर्ड के साथ। ओके, दूसरा होता है हम अलग से कोई कार्ड खरीदते हैं। ओके, जिसको AGP स्लॉट में ही लगाना पड़ता है। उस तरह के जो AGP स्लॉट होते हैं उसके अंदर हमारे मदरबोर्ड से हमारा पावर ले लेता है। और तीसरा होता है एक्स्ट्रा हाई ग्राफिक्स कार्ड होता है, जिसको ग्राफिक्स को काफ़ी और तगड़ा आपको रिजल्ट चाहिए, तो उसकी ग्राफिक्स की अलग अलग कैटेगरी होती है। ओके, जैसे कि DDR3 रैम हो गया, DDR5 हो गया, 6 हो गया। तो ये GTX का एक CPU की ग्राफिक्स कार्ड है। अब यहाँ से एक्स्ट्रा एक पावर दी गई है यहाँ पर, क्योंकि इसकी अंदर भी उसका खुद का अपना प्रोसेसर होता है। ओके, अब ये प्रोसेसर क्या करता है कि जो भी हमारा मदरबोर्ड का जो प्रोसेसर है, जो हमारा कंप्यूटर का प्रोसेसर है, वो सिर्फ यहाँ पर वीडियो को, मतलब मीन्स ग्राफिक्स को क्रिएट करके वो ग्राफिक्स कार्ड के अंदर भेज देता है, और ग्राफिक्स कार्ड उसको और अच्छी तरह से बेहतर परफॉर्म करके उसको भेज देता है मॉनिटर के अंदर। तो हमारी इस SMPS से क्या लेना देना है। लेना देना इसलिए है क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे
जो नए SMPS होते हैं उसके ऊपर VGA लिखा हुआ होता है और यही VGA हमारा ग्राफिक्स कार्ड होता है यहाँ पर। ओके, वीडियो ग्राफिक्स एडेप्टर। ओके ओके, वीडियो ग्राफिक्स एडेप्टर या वीडियो ग्राफिक्स एक्सेस। ओके, या तो फिर आप यूँ कह सकते हैं कि वीडियो ग्राफिक्स कनेक्टर भी बोल सकते हो अपने तरीके से। यहाँ से ही वो पावर भेजी जाती है हमारे ग्राफिक्स कार्ड को। नॉर्मली छोटे छोटे ऐसे छोटे छोटे जो ग्राफिक्स कार्ड होते हैं वो तो हमारे मदरबोर्ड से ही पावर ले लेते हैं, उसको इस तरह की पिन की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन जो हाई लेवल के जो मदरबोर्ड होती है उसके अंदर हाई लेवल का आपको ग्राफिक्स कार्ड लगाते हो और उसका काफ़ी हाई लेवल का आपका मॉनिटर है, तो उसको परफॉर्मेंस जितना हाई होगा उतना उसको वो पावर की डिमांड करेगा। तो बाहर से एक्स्ट्रा पावर देनी पड़ती है हमारे ग्राफिक्स कार्ड को, तब जाके वो प्रोसेसर ठीक तरह से अच्छी तरह से वो क्या करता है, कंफर्टेबल वो कम्युनिकेशन करने के साथ साथ वो डेटा को ट्रैवलिंग करता है यहाँ पर और ग्राफिक्स काफ़ी बेहतर देता है। तो इसलिए इंजीनियर ने बाहर से आउटसाइड थ्रू ग्राफिक्स कार्ड को पावर देने का एक सिस्टम क्रिएट किया था जो 2011 से स्टार्ट हो चुका था। और जैसे जैसे ग्राफिक्स की डिमांड और बढ़ती गई, जो लोग माइनिंग करते हैं, जो लोग ग्राफिक्स से गेम खेलते हैं, जो लोग ग्राफिक्स कार्ड से वीडियो एडिटिंग करते हैं, जो ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग करते हैं और भी बहुत कुछ जो 3D एनिमेशन वगैरह जो करते हैं, उनके लिए ग्राफिक्स कार्ड लगाना बहुत ही ज़रूरी होता है। ओके, और इसके बिना वो पॉसिबल ही नहीं है काम करना। वो आप काम कर सकते हो लेकिन बहुत ही छोटे लेवल पर, और वो ठीक से होगा भी नहीं क्योंकि उसकी जो लेवल है, उसकी कैपेसिटी, उसकी ट्रैवलिंग जो सिस्टम है वो काफ़ी आपको सपोर्ट नहीं करती है। तो हम बात करते हैं ऑक्सिलरी पावर कनेक्टर के बारे में, मतलब जिसको AUX भी बोलते हैं हम। ओके, जिसको VGA पोर्ट भी बोल सकते हैं हम। लेकिन हम बात करते हैं देयर आर सेवरल टाइप ऑफ ऑक्सिलरी कनेक्टर। ओके, ये ऑक्सिलरी कनेक्टर की बात करूँगा जो पहले 6 पिन में आता था। तो usually 6 pin for designing provide additional power if it's need। so ये डिज़ाइन इसलिए किया जाता है कि एडिशनल पावर मतलब बाहर से अलग से एक्स्ट्रा पावर इसको दी जाती थी, और इसके अंदर जो पावर दी जाती थी वो क्यों एक्स्ट्रा पावर दी जाती थी, क्योंकि उस पावर की जो रिक्वायरमेंट जो थी वो मदरबोर्ड पूरी नहीं कर सकता था इतने हाई लेवल की ग्राफिक्स कार्ड के लिए। तो ग्राफिक्स कार्ड से वो सिर्फ सिग्नल लेता है, मतलब वो डेटा लेता है ग्राफिक्स के, और जो पावर की प्रोसेस करता है वो ले लेता है पावर हमारे SMPS से। ये होता है ग्राफिक्स कार्ड का काम। ओके, तो ग्राफिक्स कार्ड कहाँ पर फिट होता है, हमारे मेन मदरबोर्ड के ऊपर। मैं आपको अभी इसी वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पर ध्यान से देखिए कि एक 6 पिन ऑक्सिलरी केबल ये कुछ ही मदरबोर्ड के अंदर ही मिलेगा, कुछ ही मदरबोर्ड के अंदर मिलेगा, सभी के अंदर नहीं। तो ऐसे में क्या होता है कि ये सेवरल कुछ 4 पिन है तो उसको आपको निकाल देना, 6 पिन कर देंगे इस तरह से। ओके, तो ये जो होती है 6 पिन आप यहाँ पर एंटर कर सकते हो, कुछ ही मदरबोर्ड के अंदर ये होता है। और काफ़ी हाईटेक जो मदरबोर्ड होते हैं जो 8 या 16 रैम की मदरबोर्ड होता है उसी के अंदर होता है। अब हम बात करते हैं ग्राफिक्स कार्ड की। ये एक हाई लेवल का ग्राफिक्स कार्ड होता है यहाँ पर, उसी के अंदर ये सिस्टम जो है वो आपको मिलेगी। और ये जो पिन आप देख रहे हो 6 पिनों का, ये आपके लिए देख सकते कि यहाँ से आप निकाल दोगे, और ये 2 पिन है और ये 8 पिन है। तो 8 पिनों में से 6 पिन करने तो मुझे इसको निकाल देना है और ये अलग हो जाएगा, 6 पिन हो जाएगी। अब ये मदरबोर्ड को पावर देना होता है, और नॉर्मली क्या होता है कि AGP स्लॉट के लिए होता है, कुछ सिग्नल को बूस्टिंग करने के लिए, कुछ सिग्नल को पावरफुल AGP के मदरबोर्ड को भेजने के लिए, कुछ पावर जो होती है लेवल को बढ़ाने के लिए SMPS के थ्रू ये भेजी जाती है यहाँ पर। ग्राफिक्स कार्ड के लिए नहीं, ग्राफिक्स कार्ड के लिए ग्राफिक्स कार्ड के ऊपर ही उसका पोर्ट होता है, मैंने अभी आपको बताया था। तो जो प्रोसेसर होता है, जो प्रोसेस डेटा भी प्रोसेस करता है, वो प्रोसेसर प्रोसेस करने के बाद वो AGP स्लॉट को भेजता है। तो यहाँ पर आपको वो देख सकते हो कि ये जो है ग्राफिक्स कार्ड काफ़ी हाई टेक है, और ये कुछ ग्राफिक्स कार्ड आपके सामने 32 GB के होते हैं, कुछ 24 GB के होते हैं। जो रैम उसकी होती है, उनकी खुद की अपनी रैम होती है, कुछ ऐसे 16 GB के होते हैं।
तो कुछ ग्राफिक्स कार्ड के ऊपर 6 पिन कनेक्टर होते हैं, कुछ ग्राफिक्स कार्ड के अंदर 8 पिन होती है। ऐसा क्यों होता है? जितने भी ग्राफिक्स कार्ड होते हैं उनकी कैपेसिटी और उनकी परफॉर्मेंस जितनी हाई होगी उतना पावर की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होगी, क्योंकि इसके ऊपर लगा हुआ प्रोसेसर, उसका रैम, उसकी अलग से सर्किट होती है। और दूसरी चीज़ की उसके ऊपर जो फैन लगे हुए होते हैं वो 12-12 वोल्ट के होते हैं यहाँ पर। ओके, उसको भी ठंडा रखने के लिए, ग्राफिक्स कार्ड को ठंडा रखने के लिए भी उसको पावर चाहिए होता है। तो ग्राफिक्स कार्ड जो होते हैं वो काफ़ी हाई लेवल की टेक्नोलॉजी को आपको यूज़ करना है। हाई लेवल की टेक्नोलॉजी HDMI केबल से ही आपको ग्राफिक्स कार्ड लगाना होता है। तब VGA केबल का कोई ज़रूरत नहीं है। VGA मॉनिटर देखोगे तो भी कोई आपको उतना रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो उसके लिए भी आपको HDMI हाई लेवल का मॉनिटर लाना होगा, तभी इस ग्राफिक्स कार्ड का काफ़ी इम्पोर्टेंस आप यूज़ कर पाओगे। तो ग्राफिक्स कार्ड बेसिकली वो ग्राफिक्स को प्रोसेस करके फिर से वही कर देता है जहाँ से वो जैसा बना था, मतलब जिस कंपनी ने बनाया था। जैसे कि गेम है, 4K डिस्प्ले की गेम है, तो उस गेम को खेलने के लिए आपको 4K सपोर्ट वाला ग्राफिक्स कार्ड होना ही चाहिए। उसके साथ मदरबोर्ड, प्रोसेसर और रैम भी उतनी परफॉर्मेंस वाली होनी चाहिए, तब जाकर आप परफॉर्म कर पाओगे। अब हम बात करते हैं कि 6 पिन और 8 पिन कैसे करें। जहाँ 6 पिन की जरूरत है तो वहाँ इस तरह से आप निकाल दो, 6 पिन हो जाएगी। जहाँ जिस ग्राफिक कार्ड में 8 पिन चाहिए तो इसको से फिट कर दीजिए, 8 पिन हो जाएगी। इस तरह से यहाँ पर SMPS को बनाया गया होता है यहाँ पर। ओके, तो SMPS में ही इस तरह की जो सिस्टम जो होती है वो यहाँ पर फैसिलिटीज हमें प्रोवाइड दी होती है यहाँ पर। ओके, SMPS के अलग से पावर देने का कारण क्या है, क्यों ये मदरबोर्ड से नहीं दिया जाता? देखिए, मदरबोर्ड की जो डिजाइनिंग जो होती है उस हिसाब से जितने भी कंपोनेंट लगने होते हैं वो लग जाते हैं। लेकिन अगर मदरबोर्ड से अगर 8 पिन या 16 पिन भी लगाया तो वो जो डिजाइनिंग जो है वो ज़्यादा स्पेस मांगेगी और भी ज़्यादा उसके जितने भी कंपोनेंट लगे हुए हैं उस जगह से हटाने पड़ेंगे। इसलिए वो डिजाइनिंग का जो पूरा मेथड जो होता है वो कॉम्प्लिकेटेड होता है यहाँ पर, और बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होने के साथ बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है। तो फिर से उस कंप्यूटर इंजीनियर, मदरबोर्ड इंजीनियर को फिर से डिज़ाइन करना पड़ता है। तो ऐसा ना हो इसलिए ग्राफिक्स कार्ड को अलग से उसको ऊपर से ही उसकी पिन को फिट करने की फैसिलिटीज कंपनी को ही तय करती है यहाँ पर। अब हम बात करते हैं कि ग्राफिक्स कार्ड अगर हमने लगा तो दिया है लेकिन इस तरह की 2 पिन हो तो क्या करें? तो वही चीज़ है, 4-4 पेयर में है तो आपको दोनों एक साथ फिट कर देनी है, 8 हो जाएगी। SMPS से ही मिलता है यहाँ पर आपको, और उसके ऊपर लिखा होता है VGA। ओके, नए SMPS में आपको ये फैसिलिटीज प्रोवाइड होती है यहाँ पर। ओके, तो जहाँ पर आपको VGA लिखा हुआ हो मतलब कि वो टेक्नोलॉजी, वो सिस्टम आपके ग्राफिक्स कार्ड के लिए ही है। ओके, ग्राफिक्स कार्ड के और भी मैं आगे समझाऊंगा। ओके, जैसे कि हमारा ये जो मैंने आपको समझाया था कि हमारा प्रोसेसर जो होता है वो प्रोसेसर की पिन के लिए मैंने आपको समझाया था EV पोर्ट को। ओके, इस प्रोसेसर को समझाया था मैंने आपको, वो वीडियो जाकर देखिए। CPU के लिए तो CPU की जो पिन 8 वाली होती है वो आप यहाँ से, ये जो पार्ट है वो SMPS में जाएगा, और दो जो पिन है 4 की वो इस तरह से दूसरे के अंदर फिट करके वो 8 पिन बनाकर आप लगा सकते हो। देख सकते हो जैसे कि ये 2 पिन और 2 पिन है। ओके, उसको एक दूसरे के साथ ज्वाइन कर दोगे तो वो बन जाएगी 8 पिन, और फिर आप CPU की मेन सॉकेट पर आप लगा दोगे तो वो 8 पिन से क्या हो जाएगा, CPU को पावर मिल जाएगा। लेकिन हम बात करते हैं ग्राफिक्स कार्ड की। ओके, ये जो देख सकते हो कि ये ग्राफिक्स कार्ड के लिए भी ये इस तरह का भी होता है और CPU की भी आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन नॉर्मली आप ध्यान से देखिए कि ये दोनों की तरफ काम करेगा। ओके, लेकिन आपको ये डाउट नहीं होना चाहिए कि 6 पिन वाला आपको CPU में लगाना है, ग्राफिक्स कार्ड में लगाना। डिपेंड है आपके ऊपर कि जो पिन ली है, जो पिन है उसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, CPU है या VGA है, यहाँ पर P4 है, नंबर लिखा हुआ होता है यहाँ पर।
तो पिछली वीडियो में अगर आपने देखा होगा तो मैंने समझा था P1 किसको कहते हैं, P4 किसे कहते हैं, P7 किसे किसे हम आइडेंटिफाई करें। ये जो येलो वाला आपके सामने है ये जो है हमारे CPU के लिए होता है। ये देख सकते कि अभी CPU सॉकेट है, वो वीडियो जाकर देखिए, पता चलेगा कि 8 पिन वाला CPU सॉकेट, 12 पिनों वाला CPU सॉकेट कहाँ होता है, 16 पिनों वाला वो पहले से मैंने वीडियो क्रिएट करके रखा हुआ है। तो ध्यान से देखिए कि SMPS जो होता है वो बेसिकली हमारे सिस्टम को पावर देने के लिए होता है, लेकिन अकेले मदरबोर्ड को पावर नहीं देता है। ओके, वो हमारे हार्ड डिस्क को भी पावर देता है, उसी के लिए भी उसके एक्स्ट्रा कनेक्टर होते हैं। वो हमारे ग्राफिक्स कार्ड को भी पावर देता है, वो हमारे CPU को भी पावर देता है, हमारे मदरबोर्ड को भी पावर देता है। अलग अलग फैसिलिटीज के लिए अलग अलग कनेक्टर होते हैं यहाँ पर। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है यहाँ पर। और अगर आपने इस पर ध्यान नहीं दिया और पिन अलग लगा दी तो शॉर्ट हो सकता है, आपका कंप्यूटर डैमेज हो सकता है, आपका कंपोनेंट डैमेज हो सकता है, आपका पार्ट खराब हो सकता है। तो ये जो है ऑक्सिलरी AUX कनेक्टर होता है इस तरह का। ये जो हाई लेवल के टाइप के जो मदरबोर्ड होते हैं उसी के ऊपर, इसके अंदर आपको ये नहीं मिलेगा। अगर देखोगे तो इस तरह के जो मदरबोर्ड जो होते हैं उसी के अंदर ये जैसे तो कि ये सिर्फ प्रोसेसर के लिए मिलेगा। ओके, ये दो जैसे तो कि इस तरह से प्रोसेसर के लिए पिन मिलेगी आपको, लेकिन इस तरह से AGP के साथ आपको मिलता है तो समझ लो कि ऑक्सिलरी केबल है वो। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पर ये जो हमारा सिस्टम है, हमारा मेन मदरबोर्ड का ये जो पिन है, ये अगर आप ध्यान से देखोगे दोनों को ज्वाइन कर दोगे तो आप 8 आपको ये पिन मिल जाएगा यहाँ पे। तो बेसिकली जो जनरल पर्पस के लिए यूज होने वाला जो हमारा मदरबोर्ड जो होता है वो डिपेंड है आपका किस तरह से आप सेटअप करते हो। तो 24 पिन का और 8 पिनों का जो हमारा पोर्ट है आपके सामने है, और 16 पिनों वाला भी आपके सामने पोर्ट है। ओके, तो मदरबोर्ड जो होता है वो बेसिकली जनरल हमारे इम्पोर्टेंट इस तरह की पिन्स के ऊपर ही डिपेंड होता है यहाँ पर। तो उसके ऊपर लिखा क्या है डिपेंड ये है, और अगर लिखा ना हो तो आपको किस तरह से अरेंज करना है। ओके, नॉर्मली आप जैसे तो कि यहाँ पर 4+4 लिखा है और ये 8 पिन मेल है लिखा है, मतलब कि ये जो पिन है वो हमारे CPU के लिए यूज होता है। यहाँ पर PCIe लिखा है, मतलब ये जो है हमारे VGA के लिए है, मतलब हम ग्राफिक्स कार्ड के, ये जो है हमारा CPU के लिए यूज होगा। लेकिन ये PCI लिखा है, मतलब कि ये जो पिन है यहाँ वाली पिन और इसमें फर्क है, यहाँ पर दोनों में फर्क होता है। ओके, और ये इम्पोर्टेंट होता है यहाँ पर, ये पिन जो हमारी CPU के मदरबोर्ड के ऊपर लगेगी, हमारे मदरबोर्ड के जो मेन प्रोसेसर होता है उसके लिए, और ये जो पिन लगेगी हमारे ग्राफिक्स कार्ड के लिए, जिसके लिए यहाँ पर लिखा है PCIe या तो VGA लिखा होता है। ओके, तो अगर CPU लिखा है तो वो भी प्रोसेसर के लिए लिखा होता है यहाँ पर। ओके, जनरली ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होती है जब आप नया SMPS लाते हो, उसके ऊपर नया आप सेटअप करना चाहते हो। तो वरना क्या होता है कि अगर हम उल्टा पिन लगा देंगे तो वो हो गया शॉर्ट। ओके, हम बात करते हैं इस तरह के प्रोसेसर में, आपको पिछले वीडियो में समझाया था कि इस तरह के जो मदरबोर्ड होते हैं वो काफ़ी हाई पावर हाई परफॉर्मेंस के लिए जाने जाते हैं, और उसी के कारण हमें प्रोसेसर को पावर ज़्यादा देना पड़ता है। यहाँ पर ध्यान से देखोगे कि आप ये वाली पिन हो और दूसरे वाली पिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस तरह की। तो हर पिन के अंदर हमारा जो मदरबोर्ड होता है वो हर पिन के अंदर उसकी जो पावर की वोल्ट होती है वो 12 वोल्ट की होती है। ओके, आपको कुछ जगह पर 12 पिन मिलेगी, कुछ जगह पर 8 पिन मिलेगी, कुछ जगह पर 6 पिन मिलेगी, कुछ जगह पर 16। तो हर जो मदरबोर्ड होता है उसकी टेक्नोलॉजी के ऊपर ही हमारा डिपेंड होता है कि किस तरह की टेक्नोलॉजी हम लेते हैं। PCI है, AGP है, NVMe है, RAM स्लॉट है, और भी बहुत सारी टेक्नोलॉजी होती है। हम किस तरह से उस टेक्नोलॉजी को देखते हैं, किस तरह से हमको उसकी फैसिलिटीज हमें लेनी होती है, उस हिसाब से हमारे CPU की जो सॉकेट होते हैं बनाए जाते हैं। यहाँ पर CPU का कनेक्टर बनाए जाते हैं। यहाँ पर एक और आपके सामने मदरबोर्ड है, देख सकते हो कि ये जो है ये CPU पावर कनेक्टर 8 पिनों का है। ओके, और ये जो जैसे थे कि 24 पिनों का आपके सामने बता रहा हूँ। ये बताने का कारण ये है क्योंकि आप इसको VGA समझ कर ना ये सेटअप करें।
तो इस तरह की पिन होती है, ये यहाँ पर आपको लगी CPU पावर की, और ये इस तरह की पिन होगी, आपको CPU 1 लिखा होता है यहाँ पर। और ये वाली जो पिन है 24 पिनों की, मैंने आपको इस तरह से आपको बताया था, पिछले वीडियो में भी बताया था, और ये फिर बता रहा हूँ यहाँ पर। तो आपको एक क्लियर हो जाए कि जो PCI जो पिन है वो अलग है, CPU की पिन है वो अलग है, और VGA पिन भी अलग है। ओके, तो ध्यान से देखिए कि अगर इस तरह से 16 पिनों वाला मदरबोर्ड है और आपका प्रोसेसर 16 पिनों वाला है, तो आपको दो इस तरह से कनेक्टर लेना होगी, और एक यहाँ पर लगेगा, एक यहाँ पर लगेगा, और दो यहाँ पर लगेगा, इस तरह से लगते हैं। ये होता है मदरबोर्ड की टेक्नोलॉजी को समझना, इस तरह से आपको लगाना होता है। लेकिन हम बात करते हैं कि कुछ इस तरह के भी कनेक्टर आते हैं जो सिंगल में से डबल आपको कनेक्टर मिले, कुछ इस तरह 6 पिन वाला भी मिलते हैं, कुछ 6+2 भी मिलते हैं, कुछ इस तरह के बहुत सारे अलग अलग कनेक्टर मिलते हैं। हर कनेक्टर जो होता है वो अपने अपनी पोजीशन, अपनी अपनी लाइन के थ्रू वो वोल्टेज भेजने का काम करता है। ओके, डिपेंड है कि आप इसको किस तरह से पहचानते हो, आइडेंटिफाई करते हो, मैंने आपको समझाया था, वो भी आप देखिए। ओके, तो ये VGA ग्राफिक्स पोर्ट जो होते हैं उन्हीं के ऊपर होती है जहाँ पर PCI लिखा होता है या फिर VGA लिखा होता है, दोनों में से कोई ना कोई लिखा होता है यहाँ पर। ओके, और उसकी जो प्रोसेसर जो होती है, उसका प्रोसेसर जो होता है वो बाइंड होता है यहाँ पर हमारे ग्राफिक्स कार्ड के ऊपर चिपका हुआ होता है, कुछ जगह पे नहीं भी होता है यहाँ पर। लेकिन ये जो हमारा जितने भी कनेक्टर है हमारे SMPS के अंदर, देख सकते हो कि CPU और उसके साथ चलने वाले जितने भी कंपोनेंट होते हैं उसको पावर देने के लिए कंपोनेंट की लाइन पहले से ही फिक्स होती है। कुछ जगह पर 8 होते हैं, कुछ जगह पर 12 होते हैं, कुछ जगह पर 16 होते हैं। डिपेंड है कि आप किस तरह से उस सिस्टम को सेटअप करके उसको चला रहे हैं। यहाँ पर हर कंपनी जो होती है वो अपने मदरबोर्ड अलग से डिज़ाइन करती है अपने ब्रांड के अनुसार, लेकिन सिस्टम की जो कुछ फिक्स चीज़ें होती है, जैसे कि मैंने कहा कि VGA का, यहाँ पर 24 का, ये फिक्स चीज़ें होती है। अब हम समझते हैं कि ग्राफिक्स कार्ड की पिन कौन से होती है। देखिए, ग्राफिक्स कार्ड की नॉर्मली हम जो नया SMPS रखते हैं तो इसके अंदर मिनिमम हमें 4 पोर्ट तो हमें मिलते हैं। यहाँ पर VGA 1, VGA 2, VGA 3, VGA 4, उस तरह से CPU का भी CPU 1 और CPU 2 मिलते ही हमें। या तो फिर हम इस तरह का जो अंदर से बाहर केबल आए हुई होती है, इस तरह से भी हम लेते हैं यहाँ पर। ओके, तो पहले भी ये समझा दिया था मैंने आपको, कैलकुलेट करना होता है वॉट को, ये भी बहुत कुछ समझा दिया था, ये ध्यान में रखिए। ओके, अगर आपने 6 चाहिए तो 6 आप कर सकते हो, 8 चाहिए तो 8 भी आप इस तरह से फिट कर सकते हो। ओके, ये भी मैंने आपको सब कुछ समझाया था पिछले वीडियो के। ओके, तो जितने भी हमारे ग्राफिक्स कार्ड होते हैं, यहाँ पर समझाता हूँ यहाँ पर आपको शुरुआत से, कि जितने भी हमारे ये जो पिन्स वगैरह जो है। ओके, अब एक ये ग्राफिक्स कार्ड है। ओके, अब इस ग्राफिक्स कार्ड के अंदर हमारा ग्राफिक्स कार्ड कितना सपोर्टेबल है, पहला हमें ये ध्यान में रखना है कि हमने कौन सा ग्राफिक्स कार्ड लेना है। डिपेंड है कि आप 24 GB का लो, रैम का, DDR5 है। कुछ ऐसे ग्राफिक्स कार्ड जैसे कि काफ़ी MSI कंपनी का ये काफ़ी हाई लेवल यहाँ पर ग्राफिक्स कार्ड है, और इसके अंदर 8 पिनों की देख सकते हो कि 3 पिन्स लगी हुई है यहाँ पर। MSI कंपनी का काफ़ी हाई लेवल का मदरबोर्ड भी है, और ग्राफिक्स कार्ड भी काफ़ी तगड़ा है यहाँ पर, देख सकते हो। तो इसके अंदर 3 तरह की पावर है। इसके अलावा आप तो यहाँ पर और भी आपको अलग तरह की जो ग्राफिक्स कार्ड मिलेंगी, तो कुछ जगह पर 6 मिलेंगी, कुछ जगह पर 8 मिलेंगी। तो जैसे जैसे ग्राफिक्स कार्ड की टेक्नोलॉजी होगी उस हिसाब से आपको ग्राफिक्स कार्ड की जो आउटसाइड के ऊपर उसकी पावर जो होती है, उनकी रिसोर्सेज आपको लगानी पड़ेगी, वो SMPS के थ्रू ही होता है यहाँ पर। तो यहाँ पर देख सकते हो कि अगर आपके सामने 6 पिन है और साइड पर 2 पिन लगी हुई, तो इसको दोनों को ज्वाइन करके इसको 8 पिन बनाकर इसको ग्राफिक्स कार्ड के अंदर एंटर करनी होती है। तो ग्राफिक्स कार्ड की पिन के ऊपर लिखा होता है कि PCI या तो फिर VGA, इस तरह से लिखा होता है यहाँ पर। ओके, तो बेसिकली ऐसे जो ग्राफिक्स कार्ड होते हैं जो काफ़ी हाई लेवल की जो मदरबोर्ड के साथ हाई लेवल के ग्राफिक्स और भी
जो DDR5 और DDR4 की रैम और 32 GB या 16 GB के होते हैं, तो काफ़ी हाई टेक उनको पावर चाहिए होती है। तो उनका पावर जो देने का सिस्टम होता है वो बाहर से ही हम देते हैं यहाँ पर। ओके, तो आपको ये पता चल गया कि VGA ग्राफिक्स जो उसके ऊपर लिखा होता है पिन के ऊपर वो क्या होता है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में इसको PCI Express 6 पिन के बारे में समझेंगे। ओके, तो PCI Express 6 पिन का जो क्या यूज़ होता है, किस तरह से होता है, वो भी मैं आपको समझाऊंगा। ओके, तो तब तक के लिए थैंक यू, हैव नाइस डे। नेक्स्ट टाइम आई विल कंटिन्यू ऑन PCI 6 पिन कनेक्टर। तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, वरना आपको मेरी नई वीडियो की जानकारी नहीं मिलेगी। और कोई भी क्वेश्चन होता है मुझे कमेंट करें, 24 घंटे में कोशिश करूंगा कि आपको रिप्लाई मिले। और सभी वीडियो मेरी पार्ट वाइज होती है। अगर कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी क्वेश्चन है आपको, तो आप कमेंट करें। ओके, तो इसके अलावा भी बहुत सारी मेरी प्ले लिस्ट बना कर रखी हुई है, वो वहाँ जाए और आप और अपना नॉलेज इंक्रीज कीजिए। तो थैंक यू। जैसे कि यहाँ पर और भी एक जैसे कि विंडो 10 के लिए भी अलग मैंने प्लेलिस्ट बना रखी हुई है। तो विंडो 10 के अंदर भी आप अलग अलग तरह की इन्फॉर्मेशन, जैसे तो कि विंडोज 10 के अंदर भी तो विंडो 10 की भी आपको जानकारी मिलेगी यहाँ पर। डिफरेंट टाइप की अलग तरह की विंडो 10 की यहाँ पर सीरीज है। ओके, तो हर विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी सेटिंग्स होती है, किस तरह की सेटिंग्स होती है, विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी फीचर्स होती है, ये भी रखा हुआ है यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर आपकी विंडो 10 के अलावा कंट्रोल पैनल भी है। कंट्रोल पैनल के अंदर भी आपको जानकारी कंट्रोल पैनल क्या होता है। ओके, और आप जैसे कि कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स आपको ये इम्पोर्टेंट है, ये अभी सीखिए। और कंप्यूटर नेटवर्क का भी कोर्स कंटिन्यू कर रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो जहाँ पर आपकी जिस फील्ड के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, साथ ही मैंने जीमेल किस तरह से बनाना, जीमेल क्या है, जीमेल पोर्ट फॉरवर्डिंग, जीमेल सिस्टम, जीमेल आईडी, जीमेल के अंदर क्लोनिंग किस तरह से करी जाती है, यहाँ पर जीमेल के अंदर किस तरह से हम लेबल क्रिएट करते हैं, यहाँ पर ये भी सिखाया मैंने यहाँ पर। ओके, तो आगे जाके आप देख सकते हो कि और भी बहुत सारे यहाँ पर वीडियो है विंडोज 10 के यहाँ पर। ओके, तो मैंने पेटीएम, मिंत्रा, याहू, ट्विटर क्या होती है, ट्विटर के कौन कौन सिक्योरिटी फीचर कौन कौन से, फेसबुक क्या है, फेसबुक के अंदर कौन कौन से फीचर्स वगैरह होते हैं, यहाँ पर मैंने बताया यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको देख सकते हो कि और भी बहुत सारे आपको बेसिक कंप्यूटर यूजर पर क्लिक करना है, यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जब तक अपना आपको कोई कंप्यूटर की नॉलेज नहीं तो आप बेसिक पे ही स्टार्ट कीजिए। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए। और कुछ में फ्रॉड कॉल वगैरह होते हैं, कुछ वेबसाइट, कुछ कमांड के अंदर क्या करना है, कब फायरवॉल किस तरह से यूज़ करना है, ये भी मैं बताया यहाँ पर। तो मैं आगे नेक्स्ट लेवल पर बताऊंगा। ओके, एंड्रॉइड का भी मैंने समझाया, एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन के अंदर क्या होती है, किस तरह से। तो वीडियो पर जैसे क्लिक करो तो बहुत सारे आपको वीडियोस मिलेंगे, लेकिन मैं कहूँगा कि आप प्ले लिस्ट में जाकर ही हर तरह की यहाँ पर वीडियोस को कंटिन्यू करें। ओके, तो सभी वीडियोस की होती है पार्ट वाइज होती है। ओके, तो हर पार्ट के अंदर आपको अलग तरह की नॉलेज मिलेगी। ओके, और कोई भी क्वेश्चन होता है मुझे कर सकते हो। अभी ये जो मेरा नेम है वो पुराना नेम है क्योंकि मैंने रखा हुआ है, लेकिन जो रियल नेम है आपको इस तरह से सर्च करना है यूट्यूब की प्लेलिस्ट के अंदर, आपके मोबाइल के अंदर, और आपके कंप्यूटर के अंदर भी आप यूट्यूब चलाते हो तो इस तरह से आपको कंप्यूटर नॉलेज ट्रेनर यही नाम एंटर करना है। लेकिन मैं पुराना नाम इसलिए रखा हुआ है क्योंकि आपको पता चले कि ये दोनों चैनल एक ही है मेरी। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो, हैव नाइस डे। नेक्स्ट टाइम आई विल कंटिन्यू न्यू टॉपिक, मैं नए कंप्यूटर में कंटिन्यू करूंगा। ओके, तो थैंक यू।